अरे सर, आप ये क्या कर रहे हैं? अरे यार, हड्डियाँ चटका रहा हूँ। हड्डियां चटका रहे हैं? हाँ। अरे सर, बच्चों क्या आपको भी लगता है कि जब हम लोग चट चट की आवाज करते हैं तो हड्डियां चटकती हैं? बिल्कुल नहीं। ये नाइट्रोजन बबल्स होते हैं जो हमारी हड्डियों में साइनोवियल फ्लूइड्स के कारण बन जाते हैं, और जब वो फूटते हैं तो चट चट की आवाज आती है और हमें रिलीफ मिलता है। ठीक, तो हम हड्डियां चटकाना नहीं बोलेंगे आज से, क्या बोलेंगे? नाइट्रोजन बबल फोड़ रहे हैं। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स को जानने के लिए विदा एकेडमी ऐप से जुड़े रहिए और शेयर करते रहिए। थैंक यू।